दोस्तों एमपी के शिवपुर डिस्ट्रिक्ट में एक शॉकिंग ट्रेजेडी सामने आई है। 20 से ज़्यादा बच्चे कप सिरप पीने के बाद मर गए। लैब रिपोर्ट्स ने दिखाया सिरप में टॉक्सिक केमिकल्स थे जो इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट होते हैं, मेडिसिन नहीं। अब सवाल ये है कि ड्रग कंपनी ने टेस्ट किया था या नहीं। क्या ड्रग कंट्रोलर और हेल्थ मिनिस्ट्री सो रही थी जब ये सिरप मार्केट में आया? अब इन्वेस्टिगेशन चल रही है, मनी लॉन्ड्रिंग तक के एंगल से देखा जा रहा है, पर जब तक अकाउंटेबिलिटी फिक्स नहीं होती ये सिस्टम ऐसी ही इनोसेंट लाइफ लेता रहेगा। और यही है ट्रू साइड, सच बिना फिल्टर्स के। सब्सक्राइब करो ताकि असली साइड आप तक पहुंचती रहे।